We start with aromatic compound, that is benzene. This is benzene, and here I am taking cyclohexene. So अगर मैं यहाँ पे Br2 ऐड करूँ एंड इन द सेकेंड स्टेप अगर मैं यहाँ पे कोई भी एक परऑक्सी एसिड ऐड करूँ एंड अगर हम देखेंगे, अगर हमने यहाँ पे Br ऐड करा है तो देयर इज ट्रांस एडिशन ऑन द एल्कीन, एंड यहाँ पे हमारे पास एक Br ऊपर और एक Br नीचे आ जाएगा, लाइक सेम एज इट इज। हमारे पास यहाँ पर है परऑक्सी एसिड डालने पे हमारा एक ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है, राइट। सेम अगर मैं Br2 यहाँ पे भी डालूँ विद बेंजीन, बेंजीन इज एरोमेटिक कंपाउंड, और यहीं पे मैं एक परऑक्सी एसिड डालूँ तो मैं देखूंगा ना यहाँ पे कोई रिएक्शन होती है, नो रिएक्शन, और ना यहाँ पे कोई रिएक्शन होती है, नो रिएक्शन। अगर हम दोनों सबस्ट्रेट्स को थोड़ा ध्यान से देखें तो डबल बॉन्ड इसमें भी है, डबल बॉन्ड इसमें भी है, लेकिन यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं हो रही है। साथ में ये जो कंपाउंड है ये एरोमेटिक है, तो थोड़ा सा डिफरेंस भी आएगा। एरोमेटिक कंपाउंड्स थोड़े एक्स्ट्रा स्टेबल होते हैं बिकॉज ऑफ डीलोकलाइजेशन एंड देयर आर वेरी अदर थियोरीज एज वेल। तो अगर हम यहाँ पे बात करें और मैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर सबस्ट्रेट बेंजीन में Br2 डाल दूँ लेकिन इन प्रेजेंस ऑफ एनी लुईस एसिड, अभी के लिए मैं AlBr3 ले रहा हूँ, राइट, मुझे लुईस एसिड लेना होता है। तो क्या होता है, यहाँ पर Br अटैच हो जाता है, नाउ ये जो Br अटैच हुआ ये सिंगली अटैच हुआ, तो दिस इज नॉट अ सिस, नॉट अ ट्रांस एडिशन, सिंगल Br। एंड ऊपर से अगर मैं देखूंगा यहाँ पे मेरे पास इनिशियली H होना चाहिए था, अब Br आ चुका है, तो दिस इज समथिंग ऑफ substitution reaction. This is substitution reaction. Now यहाँ पे ये जो Br है that is electrophile, right, जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट की वजह से as we can say that कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का वो होता है, and benzene is aromatic, so we are talking about electrophilic aromatic substitution reaction. Okay, so this is substitution. Now we can simply say that benzene एडिशन क्यों नहीं दिखाता, क्योंकि बेंजीन इज एरोमेटिक कंपाउंड एंड द सिंपलेस्ट एरोमेटिक कंपाउंड एज वेल। तो अगर मैं बेंजीन पे Br2 डाल के एडिशन कराने की कोशिश भी करूँगा तो यहाँ पर मेरे पास दो Br जो लगेंगे उसकी वजह से जो मेरा कंपाउंड है वो बन जाएगा नॉन एरोमेटिक। अगर मेरा कंपाउंड नॉन एरोमेटिक बन गया तो यहाँ पर अगर हम देखें तो बहुत कोलैप्स आ रहा है किसका, स्टेबिलिटी का। एरोमेटिक कंपाउंड बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं एंड नॉन एरोमेटिक बहुत कम स्टेबल होते हैं, राइट। नॉर्मली दे आर नॉट दैट मच स्टेबल, लेकिन इतना जो कोलैप्स स्टेबिलिटी का आ रहा है, नॉर्मली ये एरोमेटिक कंपाउंड कभी भी इसके लिए नहीं जाएगा, एंड दिस वन ऑफ द रीजन की एरोमेटिसिटी लूज हो रही है तो स्टेबिलिटी कम होगी तो वो कभी भी एडिशन नहीं दिखाएगा, दैट इज सिंपल रीजन। दूसरा, अभी हम इसमें थोड़ा बात करते हैं कि Br डालने, Al से Br3 डालने पे क्या हुआ, हमें क्यों Br3 की जरूरत पड़ गई रिएक्शन में। Now we are talking about the mechanism of the reaction and how the reaction proceed. So अगर हम बात करें Br2 के साथ रिएक्शन नहीं हुई, लेकिन एट द सेम टाइम Br2 इन प्रेजेंस ऑफ लुईस एसिड दैट इज AlBr3 के साथ रिएक्शन हुई है, इधर रिएक्शन हुई है और Br2 के साथ रिएक्शन नहीं हुई, तो व्हाट इज द रीजन? द रीजन इज दैट बेंजीन जो है दैट इज नॉट दैट मच रिएक्टिव, इट्स लेस रिएक्टिव, बेंजीन इज लेस रिएक्टिव टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफाइल। तो हमें जो इलेक्ट्रोफाइल चाहिए वो इलेक्ट्रोफाइल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, एंड दिस इज द कंडीशन वेयर वी हैव अ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल। सो let's go for the mechanism of this particular reaction and how this reaction proceeds. We have a number of electrophilic substitution reaction और हमें एक एक करके वो पढ़ने भी हैं, लेकिन एक बार हम थोड़ा सा मैकेनिज्म देख लेते हैं किस तरीके से रिएक्शन होती है। So अगर मैं बात करूँ द फर्स्ट step is the first step towards the mechanism of electrophilic substitution reaction is
The generation of electrophile. So it's a electrophile generation, right? Because it's an electrophilic substitution reaction. So अभी हमने लिया है Br2 in presence of AlCl3. Now we know that Br के ऊपर लोन पेयर्स होते हैं, राइट? और एल्यूमिनियम ग्रुप 13 का है, सो एक पी ऑर्बिटल खाली पड़ा हुआ है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल में। तो ये डोनेशन यहाँ पे होगा लुईस एसिड एंड लुईस बेस रिएक्शन, and because of this the Br will have a positive charge and AlCl3 or AlBr3 whatever we have as a Lewis acid will have a negative charge. Now these electrons will be polarized towards Br and there is a generation of Br positive that is known as bromonium ion as a electrophile. So इस रिएक्शन में हमारे पास ब्रोमोनियम आयन एज इलेक्ट्रोफाइल बना है। फॉर सेकेंड जो हमारे पास यहाँ पे स्टेप होता है दैट इज अटैक of benzene to this particular electrophile and to generate a carbocation intermediate. So in the second step जो हमारे पास benzene है, benzene is comprised of 3 pi bonds. So benzene is electron rich system, अच्छा खासा electron rich है, and Br positive is a very strong nucleophile because of positive charge. तो यहाँ पर now the benzene pi bond can attack to this Br and there is Br over here. We have again a H and a positive charge. Now again यहाँ पे this is aromatic and this is non-aromatic. Now what's the driving force for this particular reaction? अगर आप देखेंगे तो normally non-aromatic है लेकिन carbocation is stable as well because carbocation can go into the resonance and हमारे पास different forms आएगी. Like the first one is this and the second one again, and we can draw a resonance hybrid type of structure while complete delocalization as well. So because the carbocation is resonance stabilized, carbocation हमारा resonance stabilized है जिसकी वजह से ये step normally possible होता है and there is a driving force for the forward reaction. Of course क्योंकि हम aromatic से non aromatic जा रहे हैं तो ये reaction जो होगी वो normally slow रहेगी and this will be the rate determining step for this particular mechanism. और ये जो हमारा यहाँ पे इंटरमीडिएट बना है that is known as arenium complex or we can use sigma complex as well because this is also known as sigma complex क्योंकि यहाँ पे नॉर्मली कार्बोकटाइन बन रहा है और नॉर्मली हम यहाँ पे एज अ सिग्मा कॉम्प्लेक्स लेते हैं बिकॉज दिस इज नोन एज वीलैंड कॉम्प्लेक्स एज वेल. वीलैंड इज द साइंटिस्ट जिन्होंने पहली बार सिग्मा कॉम्प्लेक्स के बारे में बताया था दैट इलेक्ट्रोफिलिक में ये वाला इंटरमीडिएट बनता है इसलिए उनके नाम पे ये नाम रखा गया है एंड ये अमेरिकन हमारे अमेरिकन केमिस्ट थे. अब नाउ व्हाट द थर्ड स्टेप जो होता है वो होता है गेनिंग ऑफ एरोमेटिसिटी. नाउ तो जो सेकेंड स्टेप था वहाँ पर हमारा जो रिएक्शन था दैट इज इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन बिकॉज थोड़ा थोड़ा फॉरवर्ड जा रहा था क्योंकि नॉर्मली जो हमारा कार्बोटेन बन रहा है दैट इज रेजोनेंस स्टेबलाइज राइट, लेकिन स्टेबिलिटी का लूजमेंट अभी भी हो रहा है, हायर एनर्जी इंटरमीडिएट है क्योंकि एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक की तरफ जा रहा है. तो इन द लास्ट स्टेप क्या होता है हमारे पास जो ये था एच एंड बी आर एंड योर पॉजिटिव चार्ज. तो हमारे पास जो भी नॉर्मली हमारे रिएक्शन में कोई भी टाइप का बेस वगैरह जो भी रहेगा या ये हाइड्रोजन भी यहाँ से लीव हो सकता है इन द फॉर्म ऑफ एच पॉजिटिव एज वेल या कोई कॉन्जुगेट बेस जो है वो यहाँ से एच रिमूव कर सकता है एंड देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ दिस दैट इज Br over here and this is bromobenzene. For the all the electrophilic substitution reaction नॉर्मली हमारा जो फर्स्ट पार्ट है बस वो चेंज होता है और सारे का सारा हमारा सेम रहेगा. सेकेंड एंड थर्ड पार्ट पूरा का पूरा सेम रहेगा. इन दिस अगेन नॉन एरोमेटिक से हम गए एरोमेटिक, सो स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी एकदम से
नॉर्मली ये वाला रिएक्शन जो होगा वो बहुत ज़्यादा फास्ट होगा, राइट। अब अगर ये रिएक्शन फास्ट होगा तो जो इसका ई होगा, दैट इज एक्टिवेशन एनर्जी, वो बहुत ज़्यादा कम होगा, राइट। क्योंकि अगर ई कम है तो जल्दी से हमारा मॉलिक्यूल जंप ऑफ कर जाएगा थ्रू द ट्रांजिशन स्टेट। ये स्लो था तो यहाँ पे जो हमारा ई होगा वो क्या होगा, वो ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा होगा, राइट। तो अगर मैं यहाँ से एक एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम बनाऊँ इस पर्टिकुलर रिएक्शन का, सो आई विल सी दैट मैं अगर एनर्जी लूँ इधर एंड द रिएक्शन कोऑर्डिनेट जो कि मेरी रिएक्शन में चेंज हो रहे हैं उनके बारे में बात करूँ, एंड आई हैव in the starting I have reactant, right? अब reactant say there is one intermediate formation, so let's suppose my intermediate is over here, so this is the first step, right? And after that let's suppose this is my product, because the product is stable, so we are assuming that the product formation is visible and the energy is decreasing, right? So the instability. Now the second step is from here to here, right? Now for the first reaction अगर मैं बात करूँ तो मेरा पहली रिएक्शन का ये बहुत ज़्यादा है, राइट। ये क्यों ज़्यादा है, क्योंकि हम यहाँ से क्या कर रहे थे, एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक जा रहे हैं। लेकिन इन द सेकंड स्टेप जो मेरा ई है वो बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि फास्ट रिएक्शन है, हम स्टेबिलिटी हमें मिल रही है। तो दिस is the particular energy profile diagram of this whole mechanism, एंड ये जो मेरा बना ये मेरा इंटरमीडिएट है, जो नॉर्मली डाउन वैल्यूज होती हैं इन एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम, दे आर इंटरमीडिएट्स। कौन सा इंटरमीडिएट बना मेरा इधर, मेरा इंटरमीडिएट बना सिग्मा कॉम्प्लेक्स मीलन कॉम्प्लेक्स एल्यूमिनियम आयन, ये मेरा यहाँ पे इंटरमीडिएट था। ये दोनों के दोनों मेरे ट्रांजिशन स्टेट्स हैं। ट्रांजिशन स्टेट्स मेरे पास दो हैं, TS1 एंड TS2, and these are the states where the bond breaking and bond forming occur at the same time। जैसे हमारा फर्स्ट स्टेप में हो रहा होगा, there may be a transition state at this place and at this place, so we have two transition states। so this is all about electrophilic substitution reaction and quick mechanism with how the reaction proceeds, and और तरीके भी हमारे पास होते हैं। we have nitration, sulfonation, Willcraft, acylation, Willcraft, alkylation, a number of electrophilic substitution reaction on benzene and in their derivatives as well। So this is about benzene electrophilic substitution reaction।